बर्तमान बड़ खबर पाणीपाग को नहीं बड़ सूचना राज्य काली बढ़ शीत 13 डिग्री को खसी पारे सर्वनिम्न तापमात्रा। तेज जाना संपूर्ण डिटेल्स इनफर्मेशन पाणीपाग को नहीं पूर्व वीडियो को लाइक करूँ जदि पार्टी आपंकर सांगसाथी मान भिडटी को सेयार करनी जदि फ्रेंड्स आपने आमर ये चैनल नुआ ही भिड देखुं पूर्व केवे भी सब्सक्राइब करना तेज निहाती चैनल को सब्सक्राइब करने सहित पाखे आसुवा बेल आइकन को बजाय रखता। तेज राज्य में काली बढ़ शीत 13 डिग्री को खसी पारे सर्वनिम्न तापमात्रा। उत्तर एवं अभ्यंतरण ओडिशार किछि स्थान में शीत पड़ा आरंभ होइछे। आसंता 10 तारिख पर्यंत एभली भावे शीत प्रकोप लगी रहिबो। 11 तारिख सारा राज्य में शीतर प्रकोप आहरी बढ़िबो बोली पाणीपाग विशेषज्ञ शरत साहू कहिसंते। 2 दिन है राज्य में रातिर तापमात्रा खसुचे। तेबे गत रविवार रातिर तापमात्रा ठारू सोमवार रातिर तापमात्रा अधिकांश स्थान में 2 ରୁ 3 डिग्री सेल्सियस कमिचे। शीत अनुभूत है आगक आहरी कमिबार संभावना रही। आज राति पुणी 1 डिग्री तापमात्रा खसबार संभावना रही। तेज आसंता काली तापमात्रा 2 डिग्री बढ़ किंतु आसंता काली राति पुणी शीत बढ़ 8 तारिख में कंधमाल अनेक अंचल में तापमात्रा 13 डिग्री को खसबार संभावना रही। राउरकेला 14 डिग्री, संबलपुर में 16 डिग्री, गजपति में 15 डिग्री रातिर तापमात्रा है। उपकूल ओडिशा भी शीत बढ़ियो बोली कृषि पाणीपाग विशारद डॉक्टर सुरेंद्रनाथ पशुपालक सूचना देते। आंचलिक पाणीपाग केन्द्र पूर्वानुमान अनुଯାयी गत 2 दिन भितर तापमात्रा 2 ରୁ 3 डिग्री सेल्सियस कमिबो किंतु आगामी 6 ରୁ 7 दिन जाए राज्य में रातिर तापमात्रा कौन परिवर्तन होबार संभव नहीं। तेज भुवनेश्वर में आगामी 24 घंटा जाए सर्वाधिक तापमात्रा 31 डिग्री और सर्वनिम्न तापमात्रा 21 डिग्री रहिबो। आकाश आंशिक भाव मेघुआ रहिबो। गत 24 घंटे उत्तर ओडिशा और दक्षिण उपकूलवर्ती ओडिशार तापमात्रा स्वाभाविक रही। दक्षिण अभ्यंतरण ओडिशार तापमात्रा स्वाभाविक रहिबो। तेज रविवार दारिंगबाड़ीर रातिर तापमात्रा 18 डिग्री रही बेले सोमवार यह 3 डिग्री खसी 15 डिग्री होता। सेहीपरि फुलबाणीर तापमात्रा 18.5 डिग्री रु खसी सोमवार 15 डिग्री होता। कोरापुटर तापमात्रा 16 डिग्री रही बेले यह 15.4 डिग्री होइछे। राज्यर 9टी स्थान में सोमवार रातिर तापमात्रा 20 डिग्री तले रही। तेज आगक आहरी शीत बढ़ हाड़ भांगियो बोली कहिछि पाणीपाग विभाग। खूब शीघ्र शीत आसिबो एवं शीत खूब शीघ्र उभान हेबो बोली कहुछि।